रात के 12:30 बजे राहुल के फ़ोन पर एक मैसेज आया। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। स्क्रीन की रोशनी ने अंधेरे कमरे को लम्हे भर के लिए रोशन किया, मगर अजीब बात ये थी, ये नंबर उसके कॉन्टैक्ट्स में था ही नहीं। राहुल ने सोचा शायद किसी दोस्त की शरारत हो, मगर अगले ही पल फ़ोन की स्क्रीन खुद ब खुद झिलमिलाई और उस पर एक तस्वीर उभर आई, एक लड़की की जो सफ़ेद लिबास में एक सुनसान सड़क पर खड़ी थी। पस मंज़र में धुंध छाई हुई थी और उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। ये वही जगह लग रही थी जो राहुल के घर से ज़्यादा दूर नहीं थी। शहर के किनारे पर वो पुरानी सड़क जिसे लोग रेलवे मोड़ कहते थे, जहाँ हर चंद माह बाद कोई ना कोई हादसा हो जाता था। राहुल के दिल में तजस्सुस जागा, शायद किसी एडिटिंग ऐप वाला मजाक हो। उसने सोचे बगैर गाड़ी की चाबी उठाई और रात के अंधेरे में निकल गया। जब वो उस सड़क पर पहुंचा, हवा में नमी और मिट्टी की बू घुली हुई थी। दूर तक कोई रोशनी नहीं थी, सिर्फ एक लैंपपोस्ट जो बार बार टिमटिमा रहा था, और ठीक उसके नीचे वो लड़की खड़ी थी। बाल हवा में उड़ रहे थे और सफ़ेद लिबास ज़मीन को छू रहा था। राहुल ने गाड़ी आहिस्ता रोकी। दिल की धड़कन तेज थी, मगर आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। वही चेहरा जो चंद मिनट पहले उसके फ़ोन पर दिखाई दिया था। लड़की ने सिर्फ एक बार सर उठाया और राहुल ने उसकी आंखों में वो खालीपन देखा जो किसी जिंदा इंसान में नहीं होता। हवा का एक झोंका गुजरा और लम्हे भर के लिए वो गायब हो गई। राहुल घबराकर गाड़ी से बाहर निकला। जमीन पर सिर्फ गीली मिट्टी में कदमों के निशान बाकी थे, नंगे पैर के, जो सीधे उस रेलवे लाइन की तरफ जा रहे थे। उसी वक्त फ़ोन फिर बजा। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, उसके साथ एक ऑडियो क्लिप भी थी। राहुल ने कान से लगाया और आवाज़ आई, तुम क्यों आए, मैं तो मर चुकी हूँ। पटरी के पार से ट्रेन की सीटी गूंजी। राहुल ने पलट कर देखा और सामने चंद कदम दूर वही लड़की खड़ी थी, मगर अब उसके चेहरे पर खून की लकीरें थीं और उसके जिस्म से रोशनी फूट रही थी, जैसे कोई पुरानी तस्वीर जल रही हो। अगली सुबह पुलिस को राहुल की गाड़ी रेलवे लाइन के किनारे मिली। फ़ोन की स्क्रीन टूटी हुई थी और उस पर सिर्फ एक मैसेज फ्रीज हुआ दिखाई दे रहा था। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ राहुल। कोई नंबर नहीं, कोई लोकेशन नहीं, सिर्फ खामोशी, जैसे किसी ने आखिरी बार प्यार के वादे के साथ अपनी कहानी मुकम्मल कर ली हो।